यार, ये गुनाह लड़कियों को जान से मार दिया, इसे कभी शांति नहीं मिलनी चाहिए। तो फिर इसका बस एक ही तरीका है, वो है समाधि दंड। मैं तो तेरा दोस्त हूँ, मेरे शव को कंधा तो दे। कहाँ जा रहे हैं? मेरे भाई मुझे अकेले उठा कर ले जा रहे हैं। ये नहीं, तू तो मुझे कंधा दे दे रहे। अरे भाई की वजह से गांव वालों ने क्या कुछ नहीं झेला। ऐसा मत करो मेरे साथ, मुझसे गलती हो गई। मेरी बीवी ने मेरा गला काटकर मुझे पहले ही सजा दे दी है। मुझे समाधि दंड क्यों दे रहे हो? और क्या कराओ?